Hi friends, welcome to my YouTube channel Unique World। हाय फ्रेंड्स, यूनिक वर्ल्ड की इस खास पेशकश में आज हम आपके लिए लाए एक बर्बरी मेल जो कि माशाल्लाह बहुत ही अच्छी क्वालिटी में फॉर सेल के लिए अवेलेबल है। फ्रेंड्स, ये जो बकरा है वो राजस्थान हनुमानगढ़ में फॉर सेल के लिए अवेलेबल है। सद्दाम भाई जो कि हनुमानगढ़ राजस्थान से बिलोंग करते हैं, इनके पास जो है ये फॉर सेल के लिए है। फ्रेंड्स, ये जो बकरा है माशाल्लाह 85 kg प्लस जो है इसका वज़न है और माशाल्लाह फ्रेश 8 दांत पे है, जो अभी जस्ट फ्रेश दांत किया है फ्रेंड्स। और बहुत ही अच्छी क्वालिटी में है, 85 kg प्लस वज़न है। तो जो भी इंटरेस्ट रखते हैं बरबरे में और ख़रीदना चाहते हैं वो सद्दाम भाई को कांटेक्ट करके सारी डिटेल्स ले सकते हैं। ट्रांसपोर्टेशन की जो सर्विस है फ्रेंड्स इनके पास अवेलेबल है। बाय ट्रेन जो है ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करते हैं। तो जो भी ख़रीदना चाहते हैं वो इन्हें कांटेक्ट करके सारी डिटेल्स ले सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स। हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसी और वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहे। थैंक यू फ्रेंड्स।